नमस्कार दोस्तों, आज मैं कॉफलेट सिरप के बारे में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और ये आप देख पा रहे होंगे, ये कॉफलेट सिरप हिमालय कंपनी का बनाया हुआ बेस्ट प्रोडक्ट है। ये कप सिरप 100 ml का है। ये खांसी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये स्पेशल सूखी खांसी के लिए विद हनी इन ड्राई इरिटेटिंग कफ एंड एलर्जिक सिरप। अगर गले में एलर्जी है तो उसके लिए बहुत अच्छा है। इस पर आप देख पा रहे होंगे, ये फ़ोटो बना हुआ है। और गले से संबंधित कोई भी एलर्जी है या गले से संबंधित कुछ भी खराश है या सूखी खांसी है तो उसके लिए बेस्ट सिरप है। तो आप इस रेट की बात करूं तो ये 75 रुपये इस पर प्राइस पड़ी है, लेकिन ये 70 रुपये में मिल जाता है। अब इस कंपोजिशन के बारे में बात करूं तो आप ये देख पा रहे हैं, बहुत सारे इसमें फार्मूले हैं जो आपकी सूखी खांसी को बहुत। और डोजेज की बात करूं तो इस पे आप लिखा हुआ है चिल्ड्रन के लिए और 12 ईयर से अबव एडल्ट के लिए, और अंदर 3 साल से छोटे के लिए इसमें डॉक्टर के सलाह द्वारा इसको दें। 25% इसमें हनी है। ये बहुत ही बेस्ट सिरप है सूखी खांसी के लिए। हिमालय कंपनी का बेस्ट प्रोडक्ट है। ये 75 रुपये की प्राइस में आता है। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये बोतल इस तरह की, इसमें दिखा देता हूँ आपको। ये इसमें इस तरह की ये 100 ml की पैकिंग में आता है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है दोस्तों। हिमालय कंपनी का बेस्ट प्रोडक्ट है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें। धन्यवाद दोस्तों।